अस्सलाम वालेकुम। आज जो है हम कफ रिफ्लेक्स पढ़ेंगे। गाइडन में जो लिखा हुआ है, असल में कफ रिफ्लेक्स क्या होता है। बेसिकली खांसी किस तरह से, मतलब इस तरह से उसका रिफ्लेक्स किस तरह से आता है। क्या होता है कि हमारे जो रिस्पायरेटरी पैसेजवेज होते हैं उनमें आपको पता है कि ब्रोंकाई हो गया, ट्रैकिया हो गया, ठीक है। ये देखिए, ये जो होते हैं, ये हमारे पास जो ये ट्रैकिया हो गया, ठीक है, ये आगे से ब्रोंकाई आ जाते हैं, ये एल्वियोलाई आ जाते हैं। ये सारी चीज़ें जो होती हैं ना, ये रिस्पायरेटरी पैसेजवेज होते हैं बेसिकली, ठीक है, जो सांस के रास्ते में आते हैं। ये सारे जो होते हैं ना, ये बहुत सेंसिटिव होते हैं। बहुत सेंसिटिव इस तरह से कि अगर कोई भी फॉरेन पार्टिकल या जिस तरह डस्ट हो गई या कोई भी चीज़ इनमें आती है ना, तो ये जो होते हैं ना, ये जो होती है ना, ये इरिटेशन होती है जो कि कफ रिफ्लेक्स को इनिशिएट करवाती है। अब क्या होता है कि जब कफ रिफ्लेक्स इनिशिएट होता है तो रिस्पायरेटरी पैसेजवेज में से एक एफरेंट नर्व इम्पल्स जो होती है वो वेगस नर्व के थ्रू जाती है ब्रेन में, ठीक है। ये देखिए, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, यहाँ पे मैंने इसकी कीज बनाई है कि एफरेंट नर्व इम्पल्सेस जो होती हैं वेगस नर्व के थ्रू ब्रेन में जाती है। ब्रेन का जो मेडुलरी पार्ट होता है ना, वो ऑटोनॉमिक सर्किट ऑफ इवेंट स्टार्ट करता है। अब क्या होता है, वो सर्किट में क्या होता है कि सबसे पहले तो जब खांसी आनी होती है तो 2.5 लीटर जो होती है हवा आप अंदर लेते हो, ठीक है। जब आप खांसी करते हो तो पहले आप ऐसे हवा जो है अंदर भरते हो, ठीक है। उसके बाद जो है क्या होता है कि जब हवा अंदर चली जाती है तो ऊपर से जो ग्लोटिस होता है ना, यहाँ से ये देखें, ये जो एपिग्लोटिस और ग्लोटिस जो होते हैं वो क्लोज हो जाते हैं। वोकल कॉर्ड्स जो होते हैं वो आपस में एक दूसरे के करीब आ जाते हैं, तो ये बंद हो जाता है, जिसकी वजह से जो हवा अंदर चले गई थी वो जाके लंग्स में इंट्रैप हो जाती है। उसके नतीजे में क्या होता है कि उसके बाद जब ये लंग्स में एयर इंट्रैप हो गई है तो जो हमारे ऐसे मसल्स जो एक्सपायरेशन में इन्वॉल्व थे, अब वो एक्सपायरेटरी मसल्स होते हैं, ठीक है। वो कौन से मसल्स थे बेसिकली, वो एक तो एब्डोमिनल मसल्स होते हैं हमारे पास, और कुछ होते हैं इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स, ठीक है। ये जो इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स और जो एक्सपायरेटरी मसल्स थे वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, अगेंस्ट द डायफ्राम। अब क्या होगा कि जब उन्होंने उन मसल्स ने कॉन्ट्रैक्ट करना है तो लंग के ऊपर प्रेशर लग रहा है, जबकि ऊपर से तो लंग के अंदर जो ये जो एपिग्लोटिस था वो सब कुछ क्लोज हो चुका हुआ है, तो ये असल में सील हुआ था। अभी जब इसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर लगेगा ना तो एकदम से एपिग्लोटिस और ये ऊपर से खुलेंगे, जिसकी वजह से एकदम से हवा जो है, जो खांसी की जो मतलब हवा होती है वो बेसिकली बाहर निकलेगी। और जो है कितनी मतलब उसकी स्पीड होती है हवा की, अक्सर औकात जो है 75 से 100 माइल्स पर आवर जो है वो हो सकती है, ठीक है। मतलब 2.5 लीटर्स जो है पहले हमने हवा ली थी, देन जो है जब वो सील हो गया लंग्स तो 100 mm का प्रेशर उसमें इंटरकॉस्टल मसल्स और एब्डोमिनल मसल्स जो हैं वो कोज करते हैं, और जब ये निकलती है हवा तो 75 से 100 माइल्स पर आवर की स्पीड से निकलती है। इसी मतलब यही खांसी मतलब कफ रिफ्लेक्स है, ठीक है। अब आगे अगर हम स्नीज रिफ्लेक्स की बात करें तो स्नीज रिफ्लेक्स जो है मतलब छींक का जो हम मतलब अमल होता है बिल्कुल वैसे ही है जिस तरह से कफ रिफ्लेक्स होता है। सिर्फ इसमें जो डिफरेंस आता है वो बेसिकली क्या होता है कि इसमें नेजल पैसेजवेज इंक्लूड होते हैं, ठीक है। इसमें क्या हो रहा था कि इसमें यहाँ से रिस्पायरेटरी पैसेजवेज इंक्लूड थे ना, लेकिन जो स्नीज होती है उसमें ये नेजल पैसेजवेज होते हैं। ये रिस्पायरेटरी पैसेजवे और ये नेजल पैसेजवेज होते हैं। अब नेजल पैसेजवेज में जैसा उसमें क्या हो रहा था कि रिस्पायरेटरी पैसेजवेज पे आके जब फॉरेन पार्टिकल्स लगते हैं तो इनिशियल स्टिमुलस के तौर पे एक्ट करता है कफ रिफ्लेक्स के लिए। जब यहाँ पे क्या होता है कि जब फॉरेन पार्टिकल्स जो होते हैं वो नोज़ पे यानी नेजल पैसेजवेज पे आके एक्ट करते हैं तो ये इनिशियल स्टिमुलस के तौर पे काम करता है। और बिल्कुल वैसे ही जिस तरह उसमें एफरेंट इम्पल्स जो थी वो रिस्पायरेटरी पैसेजवेज से ब्रेन में जा रही थी मेड्यूलरी पार्ट में, इसी तरह यहाँ पे एफरेंट इम्पल्सेस जो होती हैं वो नेजल पैसेजवेज से मेड्यूलरी पार्ट में जाती हैं, किसके थ्रू, फिफ्थ क्रेनियल नर्व, उधर वेगस नर्व, यहाँ पे फिफ्थ क्रेनियल नर्व के थ्रू, ठीक है। जिसके नतीजे में रिफ्लेक्स ट्रिगर हो जाता है। फिर कुछ रिएक्शंस होते हैं और उसके नतीजे जिस तरह से कफ रिफ्लेक्स में जिस तरह ये सारी मतलब सीरीज ऑफ रिएक्शंस हो रहे थे ना, उसी तरह के कुछ मिलते जुलते रिएक्शंस, उसी तरह के कुछ मिलते जुलते सीरीज ऑफ रिएक्शंस होते हैं जिनके नतीजे में जो है छींक आती है। इसमें क्या होता है कि ओव्यूला जो होता है वो डिप्रेस हो जाता है। ओव्यूला क्या होता है बेसिकली कि ना, ये हमारे जो हलक में एक लटक रही होती है ना चीज़ सी, उसे ओव्यूला कहते हैं, जिसे अक्सर मतलब इस तरह की शेप में होती है, ठीक है।
ये हमारी मतलब हलक में इस तरह की शेप की होती है, डिप्रेस हो जाती है पीछे से, जिसकी वजह से जो है ये ओविला जो होता है डिप्रेस हो जाता है. सो लार्ज अमाउंट्स ऑफ एयर पास रैपिडली थ्रू द नोज. ठीक है.